हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल। तो हम अपनी टीम के साथ आ चुके हैं ब्लॉग बनाने। ठीक है। और ये इस प्यारे से छोटे से ब्लॉग में आप सबका स्वागत है। प्लीज अपना प्यार और सपोर्ट दिखाइए प्लीज। तो, तो देख सकते हो ये हमारी प्यारी सी छोटी सी टीम है। इनके साथ हम ब्लॉग बनाने आते हैं। हमारे टीम में कितने लोग हैं? कितने लोग? पाँच। पाँच लोग। यार हम तो चार ही हैं। एक बंदा पता नहीं हमारा कहाँ चला गया, देखते हैं हम। ढूंढते बस। अभी तुम्हारे सामने बस जा रहे हैं, देखना। हम उसको ढूंढने जा रहे हैं। तो चलो आओ। बहुत मेहनत लग रही है। उस बंदे को बस ढूंढने ही जा रहे हैं। वो प्रोफेशनल बंदा है, बढ़िया। पता नहीं कुछ काम से गया होगा। शायद वो कह रहा था वहीं जाऊंगा मैं, तो शायद वही मिल सकता है। ओ भाई, ओ भाई, देख सकते हो भाई बंदा मेहनत कर रहा है। अकेले अकेले भाई, बताया भी नहीं तूने यार। दिख रहा है। ये रहा ये। हेलो गाइस। भाई अकेले अकेले डिप मार रहा था। भाई अकेले अकेले क्यों मारता है? मुझे भी ले आया था, मैं भी वर्कआउट कर सकता हूँ भाई। तो भाई अकेले क्यों मारता है यार? अरे भाई मैंने आपसे थोड़ा ज्यादा थोड़ी देर के लिए मैं जा रहा हूँ। फिर क्या हुआ? भाई कुछ नहीं, मैं आने ही वाला था आपके पास। फिर भाई बस थोड़ी देर के लिए मैं आया था। तो भाई ऐसा मत किया कर यार, तुझे ढूंढ रहे थे हम ब्लॉग में, तू भी शामिल होता, मजा आ जाता। चलो भाई, अब होते हैं अगले ब्लॉग के लिए। अभी आपको और आगे चीज दिखाएंगे, अच्छी अच्छी चीजें जो कि आपको आगे मंदिर दिखाएंगे आज। मतलब गिरने के चांस मेरे बढ़ गए, बट गिरा नहीं। आप सबकी दुआ है। तो भाई फाइनली हम हमारा ग्रुप एक साथ हो गया। ये हमारी टीम छोटी सी प्यारी। बस इस टीम को तुम्हारी सपोर्ट की जरूरत है, प्लीज गाइस सपोर्ट करना। अ, तुम जिस भी मतलब जिस बारे में तुम कहोगे कि उस बारे में हमें वीडियो चाहिए, उसी बारे में वीडियो आएगी, बिलीवल वीडियो आएगी। जिम कंटेंट, वीडियो ब्लॉग, कोई भी मतलब कोई भी वीडियो हम मेहनत करेंगे कैसी भी। मतलब हमें इसमें पैसे भी खर्च करने को पड़ेंगे ना, तो हम करेंगे। लेकिन भाई सपोर्ट जरूर करना बस। लेकिन तुम्हारी सुझाव की जरूरत है। यदि तुम सुझाव दोगे ना, तो ही हम वीडियो बना पाएंगे। लेकिन यार हम वीडियो बनाते हैं, एक एक डेढ़ दो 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 घंटे लग जाते हैं, लेकिन यहाँ पे इस पे व्यूज ही नहीं आते। तो यार दिल टूट जाता है यार। चालू है। तो प्लीज सपोर्ट गाइस। देख सकते हो कितना ऊपर है ये, हम जहाँ देख रहे हो। तो गाइस अगली वीडियो होगी मंदिर की। मंदिर की हो सकता है मैं बेस्ट वीडियो होगी। और इस टाइप का मंदिर है ना वो, तुम देख के खुश हो जाओगे कसम से। मतलब प्रोफेशनल मंदिर है, वहाँ बड़े बड़े भंडारे होते हैं, बड़े बड़े आदमी आते हैं भाई। इतना बहुत नेशनल लेवल का मंदिर है भाई। बहुत बड़े बड़े लोग आते हैं वहाँ पे। चलो दिखाने जाता हूँ मैं।